जंगल हमेशा शांत नहीं होता। कभी वो बोलता है, चीखता है, दहाड़ता है और कभी सिर्फ सांस लेता है। इसी जंगल के एक कोने में एक माँ शेरनी ने 3 बच्चों को जन्म दिया। उनमें सबसे छोटा, कमजोर और चुप बच्चा था राखा। राखा शुरू से ही दूसरों से अलग था। जहां उसके भाई पंजे मारते, दौड़ते, शिकार की नकल करते, राखा माँ की आंखों में झांकता, जैसे पूछ रहा हो, ये दुनिया कैसी है। माँ उसे प्यार से प्यारू कहती, तुम लड़ाका नहीं, तुम समझदार हो, और समझदार ही असली राजा बनते हैं। राखा रोज झाड़ियों के पीछे छिपकर जानवरों को देखता, हिरणों का झुंड, पानी पीते हाथी और एक बूढ़ा झीबरा जो टांग घसीटता था। राखा को सिर्फ शिकार की खुशबू में नहीं, जानवरों की हरकतों में दिलचस्पी थी। एक दिन की बात है, राखा ने मां को शिकार करते देखा। वो एक मादा हिरण का पीछा कर रही थी। अचानक हिरण के पीछे 2 बच्चे निकल आए। मां रुक गई, शिकार छोड़ दिया। राखा ने पूछा, मां, तुमने मारा क्यों नहीं? मां ने कहा, राजा सिर्फ मारना नहीं, कुछ छोड़ना भी सीखता है। यह जुमला राखा के दिल में बस गया। यह पहला सबक था, दया का। मौसम ने करवट ली। फिर 1 साल बारिश नहीं आई, पानी सूख गया, शिकार कम हो गया। कुछ शेर चले गए, कुछ मर गए। राखा के दोनों भाई बीमारी से मर गए। बस मां रह गई और राखा। एक रात बादल गरजे। मां ने राखा को अपनी पीठ पर सुला दिया, जैसे आखिरी बार। सुबह जब राखा जागा, मां हिल नहीं रही थी। वो रात राखा के अंदर कुछ तोड़ गई। राखा ने पहली बार दहाड़ मारी, लेकिन वो दहाड़ ताकत की नहीं, तन्हाई की थी। जंगल ने सुना, जानवरों ने सुना, और एक नया सफर शुरू हुआ। बचपन खत्म हो चुका था। राखा अकेला था, छोटा था, कमजोर था, लेकिन दिल में कुछ जल रहा था। कोई सपना, कोई सवाल। क्या वो सिर्फ शिकार के लिए पैदा हुआ था, या एक दिन जंगल का राजा बनेगा? दिन गुजरते गए। राखा अब बच्चा नहीं रहा था, लेकिन जंगल ने उसे वो संरक्षण न दिया जो एक जवान होते शेर को चाहिए होता है। उसे सीखना पड़ा, बिना मां, बिना कबीले, बिना रहनुमाई के। राखा अकेला घूमता, खुराक मुश्किल से मिलती, नर शेर भगा देते, जख्म देते, शिकार छीन लेते। मगर राखा लड़ता नहीं था, वो सीख रहा था। वो देखता, समझता, चुपचाप विश्लेषण करता। कहां से खुशबू आती है, पानी कहां जमा होता है, कौन सा पेड़ झीबरा पसंद करते हैं। एक दिन एक जख्मी जंगली सुअर गिरते गिरते उसके सामने आया। राखा ने पहला सफल शिकार किया। वो दिन राखा की दूसरी पैदाइश था। एक रात 3 गीदड़ राखा के शिकार पर आ गए। वो तंज कसते हंसे, दांत दिखाए, आगे बढ़े। राखा का गुस्सा फट पड़ा। उसने एक गीदड़ को उड़ा दिया, बाकी 2 दुम दबाकर भागे। वो पहली दहाड़ थी जिसमें दर्द भी था और दावा भी। नदी किनारे राखा की मुलाकात जंबो से हुई, एक बूढ़ा हाथी। जंबो ने पहचान लिया, तुम उस शेरनी के बेटे हो जो हिरन के बच्चों को छोड़ देती थी। राखा ने सिर झुका दिया। जंबो मुस्कुराया, तुम्हारे खून में कुछ खास है, राजसी खुशबू है। यह पहला दिन था जब किसी ने राखा को राजा कहा, और राखा को यकीन आया वो अकेला नहीं। पहली जंग, पहली जीत। राखा अब पूरा जवान शेर था। एक दिन बलूर नाम का नर शेर उसके इलाके में घुस आया। मकसद सिर्फ शिकार नहीं, इलाका छीनना था। जंग हुई, गर्द उठी, पंजे झकमी, दहाड़ें गूंजी। आखिर में बलूर गिरा और राखा की दहाड़ से जंगल हिल गया। पहली बार जंगल ने उसे स्वीकारा। नया राजा, पहला प्यार। लीवा राखा के दरबार में आई शेरनी। लीवा खूबसूरत, चालाक, खामोशी को समझने वाली। नदी किनारे वो दोनों झक्म चाटते, बोले बिना सब कुछ कह जाते। लीवा ने कहा, तुम सिर्फ जंग जीतने के लिए नहीं बने राखा, तुम इतिहास लिखने के लिए बने हो। जंगल की गवाही राखा अब सिर्फ शेर नहीं था, वो एक दास्तान बन चुका था। मगर जब कोई बड़ा बनता है, दुश्मन भी बड़े हो जाते हैं। अंधेरे में 3 दुश्मन आगे बढ़ रहे थे, झोका, टोरो और मीना। राखा के पुराने कबीले के बच्चे, जिन्हें मां ने बचाया, राखा ने नजरअंदाज किया। अब वो बड़े हो चुके थे, दिल में ईर्ष्या, बदला और सत्ता की प्यास। मोहब्बत का धोखा। लीवा बदली बदली लग रही थी, चुप, दूर, नजरें चुराकर। एक दिन राखा ने उसे जोका से बात करते देखा। राखा का दिल टूट गया। नदी किनारे अपनी परछाई को देखते हुए कहा, शायद मैंने सब कुछ जीत लिया, मगर मोहब्बत हार गया। झोका, टोरो और मीना ने हमला किया। राखा
राखा ने लड़ाई की पूरी ताकत से। टोरो जख्मी हुआ, मीना गिरा, मगर आखिर में झोंका ने वार किया। राखा गिर गया, खून में लथपथ, दिल खाली। लीवा सामने खड़ी थी, खामोश। राखा ने सिर्फ एक शब्द कहा, क्यों? जलावतनी झोंका ने कहा, जिंदा छोड़ दो, ये अपनी बेइज्जती के साथ जिएगा। राखा को निकाल दिया गया, अकेला, जख्मी, भूखा। वो जो कभी राजा था, अब एक खाली खोल बन चुका था। पुराने चेहरे, नई बातें। रास्ते में जंबो दोबारा मिला। राखा की हालत देखकर कहा, राजाओं को गिरने दिया जाता है मगर जमीन तक नहीं, उठो। राखा ने बस सिर हिलाया, जैसे कहना चाहता हो, चाहता हूं पर अंदर कुछ मर गया है। जंगल की खामोशी झोंका का राज आ गया, मगर अमन खत्म हो गया। छोटे जानवर मारे जा रहे थे, पानी कब्जे में था, डर फैल चुका था। अब जंगल को राखा याद आने लगा, वो राजा जिसने दया सिखाई थी। राखा झाड़ी में बैठा खुद से सवाल करता, अगर सब कुछ छिन जाए तो क्या बादशाही फिर मुमकिन?